हेलो गाइस, जय श्री राम। तो उम्मीद करता हूँ आप सब खुश होंगे और हमारा नया व्लॉग में वेलकम करता हूँ। तो आज का व्लॉग अच्छा होने वाला है गाइस, और हमारा वीडियो पूरा देखिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। और हम आपको दिखाने वाले हैं कि गाँव में हम कहाँ कहाँ कैसे कैसे जो उगाई होती है, जैसे कि खेत में क्या क्या उगाते हैं, क्या क्या नहीं उगाते हैं, वो सब हम आपको दिखाने वाले हैं। तो हमारा वीडियो पूरा देखिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, ठीक है गाइस। ओके, तो हमारे साथ विक्रम भाई भी आए हुए हैं, और दूसरा ये पीछे खड़ा हुआ है मावजी है, ये भी मेरे साथ है गाइस। और ये भी आपको यहाँ की हरियाली वगैरह सारी दिखाएंगे गाइस, ठीक है गाइस। तो वीडियो की तरफ चलते हैं।